आपका प्रश्न है, किस जानवर का दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है? आपका ऑप्शन है ए चींटी, बी मछली, सी सांप, डी कुत्ता। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अब आपका समय शुरू होता है। सही आंसर है ऑप्शन ए चींटी।